New video on the video series of CSR Net Jaya for Sciences. So in this video, on a special request of my friend Sai is, I am going to talk about what is spouts. We'll see what a tornado is, how fish rain took place, how frog rain took place, and before anything else, I want to show you the video which just happened, which is basically a current news in Goa. One day back, we have water spout, real water spout in Goa. You can see literally over here how it took place. Basically, this water spout is a kind of tornado over the water bodies. Okay, so water spout is an intense columnar vortex. You can see literally a vortex is over here, right? So this vortex is having a funnel shaped structure, and one of the end of this funnel is attached to the water body, and another end is at the base of cumulonimbus clouds. Okay, your cumulus congestus clouds. So different types of clouds maybe. So this is taking place at Baga. You can see it, this is the Baga beach. Here we have Kalingut, and this region is basically Baga. Okay, Baga beach of Goa. Now let's start with the definition, what a tornado is. So tornado is basically a violent rotating column of air that is in contact with the earth surface, and the another end is in contact with the cumulonimbus clouds. In rare cases, we have cumulus clouds also. Now, to understand tornado, you have to see my video, that is thunderstorm video. Okay, I already made a video on thunderstorm. Have a look how thunderstorms are formed. Thunderstorms ke saath hi these tornadoes are associated. Okay, so for a tornado, we have to have some thunderstorm. If it is a supercell kind of thunderstorm, then tornado will be very violent. If it is non-supercell type of thunderstorm, then in that case tornado will turn into water spout. If it is over the water, if it is over the land, then it is not that much violent. So in a simple words, we can say that a water spout is a intense columnar vortex takes place or forms over a water body. It's just like a tornado, but over a water body. And just like a tornado, it sucks water, and anything which is in that surface water will sucked into the air, unless and until the updraft velocity is what? A velocity or updraft force, both are same. What I am saying is, updraft force is basically a upward force which forces everything, which basically lifts water, anything in the water body to the clouds. Okay, so it's like a straw se hum log pani ko kheeste hain, right? Suck karte hain. In the same way, it's like a straw. It's a rotating straw. And in this straw, whatever is there in the water will sucked into the clouds. Kab tak suck hoga? Unless and until updraft force weak na pad jaye. Ya finally wo wahan se khatam na ho jaye. Tab tak ye cheeze upar jayenge. And in this way, sometimes suppose this is the spawning ground. Suppose ye jo area hai, it is rich in fish. Okay. Full fish hai yahan. So it will simply sucked by these water spouts, okay? Or isi karan fish rain hote hain. And it's very common. Even in Maharashtra, we have such a, activity. Ye video dekho, you will come to know. You can literally see, due to this vortex-like activity, the entire fish is going out of the water. Ye pura vortex isko upar leke ja raha hai. And then once, ab dekho, koi bhi thunderstorm hota hai, it's not static, no, it will move from one region to the another region because of this pressure difference. So suppose updraft velocity is strong at say point X, okay, now it is moving towards the point Y. So slowly updraft velocity will decrease if certain conditions are not prevailing over there. So updraft velocity weak pad jayega, and once the updraft velocity will weak, the whole fish which is sucked in initially, वो सारा fish गिरने लगेंगे land पर. You can see literally fishes गिर रही हैं. देख रहे हो? And all over the world ऐसा हो चुका है. These are the real footage. देख रहे हो? Real footage. See the amount of fish. Literally you can see. Okay. So now let's start with basics. How it forms? How tornadoes form? Now we know what a tornado is, what a water spout is. Water spout is basically a tornado over the water body, but it is having non-supercell characteristic. Okay,
थंडरस्टॉर्म दो तरह के होते हैं, सुपरसेल थंडरस्टॉर्म, नॉन सुपरसेल थंडरस्टॉर्म। वाटर स्पाउट नॉन सुपरसेल थंडरस्टॉर्म के साथ एसोसिएट करता है। ओके, नाउ व्हाट आर द इंग्रेडिएंट्स फॉर टोर्नेडोस, टू मतलब ये इंग्रेडिएंट्स क्या चाहिए टोर्नेडो फॉर्म होने के लिए। सो वी वॉन्ट मिक्सिंग ऑफ वार्म मॉइस्ट एयर विथ कोल्डर ड्राइयर एयर, दैट सिंपली मीन्स वी नीड अ फ्रंटल जोन। ओके, एंड दैट्स द रीजन वाई मोस्ट ऑफ द टोर्नेडोज आर फॉर्म्ड ओवर द मिड लैटिट्यूड रीजन्स। और मिड लैटिट्यूड रीजन्स में ऐसा नहीं कि कॉन्टिनेंट के बीच में बनेगा, नो इट्स नॉट लाइक दैट। ये फॉर्म होगा किधर, जहाँ वी हैव ओशियन दिस कॉन्टैक्ट, ओशन कॉन्टैक्ट होगा, जहाँ जहाँ वी हैव गल्फ कंडीशंस, जैसे फ्लोरिडा गल्फ, फ्लोरिडा वाले रीजन पे। अमेरिका में वी हैव 75% ऑफ जो भी टोर्नेडोज आते हैं 75% अमेरिका में आते हैं। ओके, आई विल टेल यू वाई। सो बेसिकली ओवर अमेरिका दिस फ्रंटल कंडीशंस आर इनॉर्मस। और मैंने पहले ही बता चुके हैं हम मिड लैटिट्यूड साइक्लोन्स में कैसे थंडरस्टॉर्म्स फॉर्म होते हैं, वो वीडियो देखो मिड लैटिट्यूड साइक्लोन का, वहाँ तुमको थंडरस्टॉर्म के बारे में समझ आएगा। एंड वंस यू अंडरस्टैंड थंडरस्टॉर्म यू विल कम टू नो हाउ टोर्नेडोज आर फॉर्म। ओके, सो द फर्स्ट थिंग इज वी नीड टू डिफरेंट एयर मासेस, वन एयर मास इज वार्म एंड मॉइस्ट, अनदर एयर मास इज कोल्ड एंड ड्राई, एंड वेन बोथ मीट्स देर इज अ अपलिफ्टमेंट ऑफ लेस डेंसर एयर मास, दैट इज योर वार्म एयर मास। और जब भी अपलिफ्टमेंट होगा तो क्या होगा, एंड बिकॉज ऑफ दिस अपलिफ्टमेंट देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड विच कॉज रेनफॉल, सीवियर थंडरस्टॉर्म्स। ओके, सो दिस इज द फर्स्ट कंडीशन फॉर द फॉर्मेशन ऑफ टोर्नेडो। द सेकेंड कंडीशन इज विंड सियर। वॉट अ विंड सियर इज, विंड सियर का मतलब होता है कि देखो, इफ यू आर इन कॉन्टेक्ट विद द अर्थ सर्फेस, जो भी विंड ब्लो हो रहा होगा कॉन्टेक्ट में, इट हैज मोर फ्रिक्शन, बिकॉज अर्थ के कॉन्टेक्ट में चीजें फ्लैट नहीं है ना। समवेयर वी हैव माउंटेन, समवेयर वी हैव बिल्डिंग, समवेयर वी हैव ट्रीज, समवेयर वी हैव डिफरेंट थिंग्स, राइट? सो इट इज कंटिन्यूसली इन फ्रिक्शन। सो द वेलोसिटी ऑफ विंड जस्ट इन कॉन्टेक्ट विद द अर्थ सर्फेस इज वेरी लेस बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन, बट एज वी मूव अप द वेलोसिटी ऑफ विंड विल इंक्रीज, एंड दैट्स द रीजन वाई इन द अपर एटमोस्फियर वी हैव जेट स्ट्रीम्स विच इज मूविंग एट अ स्पीड ऑफ जेट्स, कुछ 200 किलोमीटर ऐसे ही स्पीड में मूव कर रहा है प्रति घंटे के रफ्तार से। सो थिंक ऑफ इट, सो हियर एज वी मूव अप देर इज अ सियर ऑफ दिस थिंग, नो देर इज अ विंड सियर इन वर्टिकल डायरेक्शन, देर इज अ विंड सियर ऑफ हॉरिजॉन्टल विंड। फिर से सुनो, वर्टिकल डायरेक्शन में देर इज अ विंड सियर ऑफ हॉरिजॉन्टल विंड, मतलब अलग अलग हाइट पर वी हैव इंक्रीजिंग वेलोसिटी, अर्थ सर्फेस के नीचे एकदम स्लो, जैसे जैसे ऊपर जा रहा है वेलोसिटी बढ़ते जा रहा है। गेटिंग माई पॉइंट? सो दिस इज द सेकेंड थिंग। थर्ड, कॉन्वेक्टिव अवेलेबल पोटेंशियल एनर्जी। सो दिस इज नथिंग बट अपड्राफ्ट। अब कोई भी अपड्राफ्ट के लिए बहुत सी चीजें रिस्पॉन्सिबल होती हैं, कन्वर्जेंस ऑफ एयर कॉज अपड्राफ्ट, अपड्राफ्ट मतलब ऊपर उठाना, तो अगर एयर कन्वर्ज करे अर्थ सर्फेस पर इट विल सिंपली अपड्राफ्ट। सेकेंड, फ्रंटल जोन्स, फ्रंटल जोन्स पर अभी हम लोगों ने देखा the warmer air will move up, warmer air move करता है ऊपर ना, और dry जो ठंडे होते हैं वो नीचे move करते हैं। front का यही तो है form, हमेशा at any front the lighter air mass will always move up, so यहाँ भी move up हो रहा है। orographic updraft यानी orographic lifting, mountain के कारण lifting हो, so this convective available potential energy is basically a thing which controls हाउ मच अपड्राफ्ट टेक्स प्लेस। तो जितने ज्यादा स्ट्रॉन्ग अपड्राफ्ट होगा उतनी ज्यादा इंटेंसिफाई हो जाएगा टोर्नेडो। द मोर वायलेंट द अपड्राफ्ट द मोर वायलेंट इज योर इंटेंसिटी ऑफ टोर्नेडो। इंटेंसिटी बढ़ने लगेगा, द इंटेंसिटी इज मेजर्ड ओवर इफेक्टिव फुजीता स्केल, ओके, और इनहांस फुजीता स्केल, डिफरेंट नेम्स, ओके। तो उस स्केल पर टोर्नेडो का स्पीड बहुत ज्यादा हो जाएगा, विल सी दैट ऑल्सो। नाउ ऑल दीज फैक्टर्स आर इंटर रिलेटेड, but you don't get a tornado without all of them, so yeah, everything is important. Now let's talk about wind shear. I told you the velocity which is close to the earth's surface is very less, and as you move up velocity will increase. So now you can see that as we move up the upper velocity is more, so it will simply bend the air masses over here. Are you getting my point? On the surface flow we have this way movement,
on the upper atmosphere since there is a whole gradient of velocity, you know, यहाँ एकदम जैसे एक है, सपोज एक मीटर पर सेकेंड, दो मीटर पर सेकेंड, तीन मीटर पर सेकेंड. सो एज वी मूव अप स्पीड बढ़ने लगेगा, राइट. एंड वी नो दैट वंस देर इज अ हाई वेलोसिटी देर इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ कोरियोलिस फोर्स एक्टिंग ऑन इट, वो उसको रोटेट करना चाहेगा. हम लोग कोरियोलिस फोर्स का जानते हैं ना, मोर द वेलोसिटी मोर द कोरियोलिस फोर्स, सो मोर द डिफ्लेक्शन, एंड बिकॉज ऑफ दिस डिफ्लेक्शन इट इज नाउ हैविंग दिस सर्कुलर मोशन. अर्थ सरफेस पर सर्कुलर मोशन, मतलब एक अगर वेलोसिटी होता तो सर्कुलर मोशन नहीं होता, बिकॉज वी हैव ग्रेडियंट ऑफ वेलोसिटी, नाउ इट इज मूविंग इन अ सर्कुलर पाथ. सो नाउ वी हैव समथिंग लाइक दिस, अ वोर्टेक्स, अ पाइप ऑफ एयर विल फॉर्म, इट्स लाइक अ पाइप ऑफ एयर. ऑन द अर्थ सर्फेस वी हैव दिस वे मूवमेंट, ऑन द अपर रीजन वी हैव दिस वे मूवमेंट, और ये दिस वे मूवमेंट क्यों हो रहा है अपर रीजन में, सी बिकॉज ऑफ दिस, बिकॉज ऑफ दिस विंड शियर. सो नाउ यू कैन सी दिस काइंड ऑफ क्लाउड विल फॉर्म. सो अर्थ सर्फेस पर विंड कैसे मूव कर रहा है, आउट ऑफ द लैपटॉप, आउट ऑफ योर मोबाइल स्क्रीन, एंड अपर सर्फेस पर टूअर्ड्स योर मोबाइल स्क्रीन, एंड इवन वाइस वर्सा इज पॉसिबल. ओके, अब देखो ये चीज हो गया विंड शियर. विंड शियर हमको चाहिए था, फर्स्ट वार्म एंड मॉइस्ट एयर और कोल्ड ड्राई एयर चाहिए. ये किस लिए चाहिए, फॉर अपलिफ्टमेंट. ओके, तभी तो अपलिफ्टमेंट हो पाएगा. और तीसरा चीज क्या है, कॉन्वेक्टिव अवेलेबल पोटेंशियल एनर्जी, दिस इज योर थर्ड थिंग. सो दिस इज द अपड्राफ्ट. यहां ये देखो, पहले चीजें ऐसी थी, हॉरिजॉन्टल वोर्टेक्स फॉर्म हो चुका था. अब ये हॉरिजॉन्टल वोर्टेक्स बिकॉज ऑफ दिस अपड्राफ्ट वेलोसिटी, दैट इज योर केप, कॉन्वेक्टिव अवेलेबल पोटेंशियल एनर्जी, दैट केप इज लिफ्टिंग इट, दिस केप इज लिफ्टिंग इट. देखो क्लाउड फॉर्म करने के लिए तो हमको फ्रंट चाहिए, क्लाउड फॉर्म हो गया, ठीक है. विंड शियर से क्या हुआ, इट इज टर्निंग इनटू हॉरिजॉन्टल वोर्टेक्स, अ पाइप लाइक स्ट्रक्चर, जो कि ऐसा क्लाउड बनाया. अब इस क्लाउड को हमको फॉर्म करना है लाइक दिस, तो क्या चाहिए, अपड्राफ्ट. अपड्राफ्ट कहां से लाएंगे, कैसे लाएंगे, सो इट कैन बी योर फ्रंटल फॉर्मेशन से भी अपड्राफ्ट हो सकता है. देखो जितने ज्यादा मोर एंड मोर कंडेंसेशन होगा, द मोर एंड मोर अपलिफ्टमेंट विल टेक्स प्लेस. अब हम इसको क्यों ऐसा बोल रहे हैं, तुम ऐसा सोचो, एक फ्रंट है, फ्रंट पर आ रहा है कोल्ड एयर मास और वार्म एयर मास. वार्म एयर मास चूंकि लेस डेंसर है, इट विल मूव अप, एज इट मूव्स अप इट विल टर्न इनटू द क्लाउड, और जैसे वो क्लाउड बनता है तो लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन रिलीज करता है. लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन चूंकि इट्स अ काइंड ऑफ हीट इन द क्लाउड, सो वो क्लाउड को और लेस डेंसर कर देगा, और जैसे ही क्लाउड और लेस डेंसर होगा वो और तेजी से ऊपर मूव करने लगेगा, बिकॉज नाउ इट इज मोर लेस डेंसर नो, तो वो एकदम क्यूमुलोनिंबस क्लाउड्स बनाएगा. सो इट विल क्रिएट अ गैप ओवर देयर नो, उस गैप को भरने के लिए और तेजी से नीचे से इवेपोरेशन होगा, देन कंडेंसेशन, लाइक दिस इट विल गोज ऑन अनलेस एंड अंटिल देयर इज अ लिमिट ऑफ सप्लाई ऑफ दिस इवेपोरेशन. इवेपोरेशन में जब तक लिमिट ना आ जाए तब तक ये चीजें चलती रहेंगी, एंड इन दिस वे द होल क्यूमुलोनिंबस क्लाउड विल फॉर्म. ओके, सो ये अपड्राफ्ट हो गया. सो यहां देखो फिर से एनिमेशन में दिखा रहे हैं, on the earth surface we have this way movement, on the upper atmosphere we have this way movement, so it will create a horizontal vortex. Once vortex will form, and if there is a proper updraft, that is your cape, it will turn into this way, and once this will form, it finally transforms into a vortex. ab ye iske andar ke jo airs hai na, ye vortex mein convert ho jayenge, something like this. So it will become a mesocyclone level thing, उसके स्केल का ये चीज में कन्वर्ट हो जाएगा. ओके, नाउ इन दिस वोर्टेक्स, इन द सेंट्रल रीजन ऑफ द वोर्टेक्स वी हैव अपवर्ड मूवमेंट. ओके, सो यहां एयर को सक करता है, अगर पानी के ऊपर गया इट विल सिंपली सक दैट वाटर, एंड ऑन द आर्म जोन्स, ये दोनों आर्म जोन्स है, यहां डाउन ड्राफ्ट होता है. ओके, सो दीज आर द डाउन ड्राफ्ट जोन्स, एंड दिस इज द अपड्राफ्ट जोन. ओके, इज दिस क्लियर और नॉट. Now, this is a simple example of thunderstorm. एक बहुत बड़ा thunderstorm cloud है. This is thunderstorm cloud, is cumulonimbus clouds. और यहाँ देखो, इसके इस end पर we have tornado. Okay, यहाँ tornado है. This side we have rainfall. This side we have simple clouds without any rainfall. मैंने thunderstorm mid-latitude cyclones में बताया हुआ है. देखो thunderstorms को. वहाँ मैंने ये बताया हुआ था कि In a case of thunderstorms, there is a reason जहाँ downdraft होता है, strong downdraft.
सो दिस इज द रीजन जहां डाउन ड्राफ्ट हो रहा है, जहां जिसके कारण वी हैव हेवी रेनफॉल, हेवी हेल, स्मॉल हेल, ऑल दिस थिंग्स, यहां नीचे पानी गिर रही है. वाइल इन दिस रीजन देर इज ए अपड्राफ्ट, और अपड्राफ्ट के कारण यहां ड्राई रीजन है. ओके, इन दोनों के बीच में ये टोर्नेडोस फॉर्म होते हैं, इन्हीं दोनों के बीच में. सो कोई भी थंडरस्टॉर्म सपोज तुम्हारे एरिया के ऊपर आएगा, सो इट हैज अ ड्राई रीजन एज वेल एज वेट रीजन, एंड इन बिटवीन दैट टू रीजन्स देर इज अ जोन कॉल्ड टोर्नेडो जोन. यही है टोर्नेडो जोन. ओके, सो यहां हम लोग देख सकते हैं कि जो भी टोर्नेडोज होते हैं ना, वो दो तरीके के होते हैं. एक तो वो सुपर सेल थंडरस्टॉर्म से बने, जो कि कुछ ऐसा होगा और ये बहुत ही वायलेंट थंडरस्टॉर्म्स क्रिएट करेंगे, और या तो क्यूमुलस क्लाउड्स के साथ एसोसिएट हो, जो कि उतने वायलेंट नहीं होते हैं, उनको नन सुपर सेल थंडरस्टॉर्म्स के साथ भी एसोसिएट होते हैं, तो वो मतलब नन सुपर सेल टोर्नेडोज उनको हम कहेंगे. ओके, दे आर नॉट दैट मच एक्सप्लोसिव, यू कैन से, मतलब उतने डैमेज नहीं करते. अब ये वीडियो को तुम देखो, अभी ये जो तुम देख रहे हो, दिस इज नन सुपर सेल टोर्नेडो. लोग इंजॉय कर रहे हैं, इट्स अ सिंपल गस्ट ऑफ विंड, बट इट इज सुपर सेल. यहां देख रहे हो कार को उड़ते जा रहे हैं, कार उड़ जा रहा है, दिस इज नन सुपर सेल. सो मतलब बेसिकली इसको हम लोग इनहांस्ड फुजीता स्केल के का यूज करके हम लोग इसको पता लगा सकते हैं कि कौन सा सुपर सेल है, कौन सा नन सुपर सेल है. सो फास्टर द विंड, मोर वायलेंट इट इज, दैट विल बी योर सुपर सेल, और ज्यादा वायलेंट नहीं है तो नन सुपर सेल. सो दिस इज सुपर सेल काइंड ऑफ थिंग. देख रहे हो ना कितना ह्यूज है, इट्स वेरी ह्यूज. एंड दिस इज मेसो स्केल थिंग. रिमेंबर एक बार सीएसआईआर में क्वेश्चन आ चुका है, टोर्नेडोज आर मेसो स्केल व्हाइल वाटर स्पाउट्स आर माइक्रो स्केल थिंग. ओके, सो माइक्रो स्केल मतलब लेस देन 2 किलोमीटर में वो चीजें होती है. वाटर स्पाउट्स वीक वर्जन होते हैं टोर्नेडोज के. ओके, इज दिस क्लियर? सो दिस इज इनहांस्ड फुजीता स्केल. इट इज बेसिकली यूज टू मेजर द डिवास्टेटिंग इफेक्ट, द डिग्री ऑफ डिसऑर्डर ऑफ दिस थिंग, दिस टोर्नेडो. ओके, सो अगर इनहांस्ड फुजीता स्केल पर 5 है, दैट मीन्स 200 miles per hour से ज़्यादा स्पीड होगा, तो घर भी तोड़ सकता है. अगर EF 0 वैल्यू शो कर रहा है, दैट मीन्स इट इज़ वेरी वेरी वीक काइंड ऑफ थिंग. और ऐसे ही वाटर स्पॉट्स क्रिएट करते हैं, ये जो होते हैं ये वाटर स्पॉट्स क्रिएट करते हैं. अगर इस वायलेंट हो गया, देन इट विल नेवर फॉर्म अ वाटर स्पॉट. ओके, वीक फॉर्म्स करते हैं. अब देखो, वाटर स्पॉट में भी दो वेराइटी होगी, हम वो लोग आगे चल के डिस्कस करेंगे उसको. फेयर वेदर वाटर स्पॉट, जो कि बहुत ही वीक होता है, और एक होता है कि थंडर वाटर स्पॉट्स, विल सी लेटर. सो द ग्लोबल टोर्नेडो ऑकरेंस अगर देखो, तो अमेरिका का पूरा एरिया, दिस इज योर टोर्नेडो वैली, यहाँ टोर्नेडो वैली है यूनाइटेड स्टेट्स में. एंड ये यहाँ क्यों ज़्यादा होते हैं, मैंने ऑलरेडी थंडर स्टॉर्म्स मिड लैटिट्यूड साइक्लोन्स वाले वीडियो में बता चुका हूँ. मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लिंक इसका देख लेना. सो द मेन रीजन इज फ्रॉम द कैनेडियन रीजन, वी हैव दिस कोल्ड एयर मास विच इज पासिंग टुवर्ड्स यूनाइटेड स्टेट, और यहाँ है गल्फ ऑफ मैक्सिको वार्म वाटर रीजन, इट इज क्लोज टू द इक्वेटर. ओके, सो यहाँ से इक्वेटर से गर्म हवाएं जा रही हैं, ऊपर से ठंडी हवाएं जा रही हैं. सो हियर इट विल फॉर्म ओक्लूडेड फ्रंट्स. ओक्लूडेड फ्रंट्स आर बेसिकली द मेन रीजन बिहाइंड योर मिड लैटिट्यूड साइक्लोन्स, एंड मिड लैटिट्यूड साइक्लोन्स आर हैविंग ह्यूज थंडरस्टॉर्म्स विथ इट, और थंडरस्टॉर्म के साथ ही तो टोर्नेडो बनता है. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ओके, सो ये है सबसे ज़्यादा 75% ऑफ जो टोर्नेडोज ऑकर करते हैं वो यहीं ऑकर करते हैं. एंड देन यू हैव दिस यूरोपियन रीजन्स. इंडिया में बेसिकली बे ऑफ बंगाल से जब भी साइक्लोन्स इंटर करता है थ्रू बे ऑफ बंगाल उड़ीसा रीजन, सम टोर्नेडोज ऑल्सो बिकम पार्ट ऑफ इट, और वो इंडिया की तरफ मूव करते हैं. देन वी हैव सम ऑस्ट्रेलियन रीजन्स में वी हैव सच सिचुएशंस. ओके, सो नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट वाटर स्पॉट्स. सो वाटर स्पॉट्स, अगेन आई टोल्ड यू, इट्स अ इंटेंस कोलुमनर वोर्टेक्स ऑफ दिस थिंग फनल शेप्ड क्लाउड्स दैट ऑकर्स ओवर द बॉडी ऑफ वाटर. अगेन इट इज ऑफ टू टाइप्स, विल सी लेटर. बट बिफोर दैट हम लोग ये देखते हैं कि इसके लिए फॉर्म होने के लिए क्या चाहिए. सो फॉर द फॉर्मेशन ऑफ वाटर स्पॉट्स वी नीड टेम्परेचर एटलीस्ट 85 degrees Fahrenheit. इतना तो होना ही चाहिए, इससे ज़्यादा हो तो और बेस्ट है. सो ये गर्म वाटर के ऊपर बनेगा, गल्फ रीजन्स में इट इज़ कॉमन.
close to the land it is common because water close to the land is warmer. Okay. Second thing, we need updraft velocity. अब updraft velocity कब होगी? जब localized heating हो या convergence of wind हो. So because of this localized heating, ये air mass यहाँ हो गया less dense, so it will move up. Now यहाँ blank space बन गया ना, तो इसका space लेने अलग अलग region से हवाएं आएंगी. Okay, to make everything equilibrium over here. Okay, once this air will move from all the direction, it will simply converge at this point. और हम लोग जानते हैं जहां भी convergence होता है वहां upliftment होता है air का. So it will move this way. ये देख रहे हो ऊपर की ओर move कर रहा है. And after a few point of time, it will turn into the whole funnel shape structure. Whole funnel shape structure में turn कर जाएगा. And its diameter will be huge. It's a micro scale thing. So 2 किलोमीटर तक width में हो सकता है. फीट में अराउंड 300 फीट, मतलब दो किलोमीटर. व्हाट आई एम टॉकिंग इज कि पूरा ये क्यूमुलस नंबर्स क्लाउड का एरिया एंड द डायमीटर ऑफ दिस फनल इज 300 फीट. दिस इज द मैक्सिमम वन. ओके, हाइट देख रहे हो 2000 फीट. थिंक ऑफ इट, इट्स वेरी ह्यूज. ओके, सो इन नन ये देख सकते हैं अगर एक पॉइंट में देखना हो. सो व्हाट वी नीड, पहला तो एक चीज याद रखो, 80 डिग्री से ज्यादा फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर चाहिए, यानी वार्म वाटर बॉडी चाहिए. सेकंड, वी नीड लाइट विंड्स जो कि अपड्राफ्ट प्रोड्यूस कर सके, हर तरीके मतलब हर डायरेक्शन से विंड्स कन्वर्ज हो एंड देन इट विल मूव अप. और हम लोग जानते हैं कि जब भी विंड हाई से लो की तरफ जा रहा है, यानी अगर यहाँ सेंट्रल रीजन में लो प्रेशर है, यहाँ से हाई प्रेशर से हवाएं आ रही हैं, तो क्या होगा, इंस्टेड ऑफ टेकिंग स्ट्रेट पाथ इट विल कर्व बिकॉज ऑफ कोरियोलिस फोर्स. सो रोटेशन बिगिन हो जाएगा, राइट. सो जस्ट लाइक अ साइक्लोन, इट विल टर्न इन टू दिस थिंग सर्कुलर मूवमेंट. ओके, और वो एयर राइज करना शुरू कर देगा यहाँ से. ओके, अब यहाँ से ये मॉइस्चर वाटर फिस जो भी हो उसको लेकर जाता है क्लाउड्स में. ओके, अ डार्क स्पॉट ऑन द वाटर बॉडी विल फॉर्म ओवर हियर, यहाँ इस रीजन में. सो दिस इज द बेसिकली अ सक्शन जोन ऑफ दिस वाटर स्पॉट. ओके, एंड देन फाइनली द सरफेस विंड्स विल मतलब उसका स्पीड इंक्रीज कर जाएगा एंड द बेस ऑफ द वाटर स्पॉट विल अटैच टू द अर्थ वाटर बॉडी और टॉप इसका अटैच हो जाएगा टू द क्यूमुलस क्लाउड्स, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स एंड इन दिस वे द होल वाटर स्पॉट विल फॉर्म. नाउ देयर आर टू टाइप्स ऑफ वाटर स्पॉट्स, अ फेयर वेदर स्पॉट और टोर्नेडिक वाटर स्पॉट. टोर्नेडिक और फेयर वेदर में क्या डिफरेंस है? सो इन अ केस ऑफ फेयर वेदर वाटर स्पॉट वी हैव क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स, सॉरी क्यूमुलस क्लाउड्स, दीज आर क्यूमुलस. ओके, यहाँ ये सिंपल ज़्यादा बड़े क्लाउड्स नहीं है, या क्यूमुलस कंजेस्टस भी हो सकते हैं. बट इन अ केस ऑफ टोर्नेडिक वाटर स्पॉट्स वी हैव टू हैव क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स, सबसे बड़े वाले वर्टिकल एलिवेशन वाले क्लाउड्स हमको चाहिए, सबसे बड़े वाले. ओके, ये क्लाउड्स हमको चाहिए. ओके, सेकेंड थिंग, ये फेयर वेदर की कंडीशन में भी इट फॉर्म्स ओवर द वार्म वाटर. इवन इन दिस केस इट फॉर्म्स ओवर द वार्म वाटर, दोनों में वार्म वाटर चाहिए, बट द वेलोसिटी ओवर हियर इज लेस. इन अ केस ऑफ दिस टोर्नेडिक वाटर स्पॉट्स द वेलोसिटी विल बी मोर एट इफेक्टिव इनहांस्ड फुजीता स्केल, द वेलोसिटी विल बी मोर. ओके, देन वी नीड ए विंड शियर, देन वी नीड कूलर एयर टू टेक्स प्लेस. अब ये चीज ऊपर जा रहा है तो कूलर एयर इसका प्लेस लेगा. कूल एयर जब भी आता है इट विल क्रिएट मोर एंड मोर इवेपोरेशन बिकॉज कूल एयर इज अ ड्राई एयर. सो मोर एंड मोर कंडेंसेशन विल अकर, मोर एंड मोर क्लाउड विल फॉर्म लाइक दिस. ओवर हियर इन दिस टोर्नेडिक केस वी नीड क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड फर्स्ट थिंग. इट विल एसोसिएटेड विथ थंडरस्टॉर्म क्लाउड्स, इट विज एसोसिएटेड विथ लाइटनिंग, डार्क टू ब्राउन क्लाउड्स, हाई अनस्टेबल कंडीशन इन द एटमोसफियर, ऑल दिस थिंग्स आर रिक्वायर्ड. ओके, वन मोर थिंग, इट इज हैविंग मोर टाइम ऑफ इन्फ्लुएंस. मतलब जैसे इसका इन्फ्लुएंस सपोज 2 मिनट के लिए हो रहा है, मैक्सिमम कोई भी वाटर स्पॉट 20 मिनट से ज़्यादा नहीं जाता है. सो इसका इन्फ्लुएंस ज़्यादा देर तक होगा. ओके, एंड इट एक्सटेंड डाउनवर्ड फ्रॉम द क्लाउड. एक चीज़ और है फेयर वेदर क्लाउड में, इट विल सिंपली हैविंग अपवर्ड दिस थिंग एक्सटेंशन, अपवर्ड एक्सटेंशन. इसका एक्सटेंशन डाउनवर्ड होता है, यानी ये क्लाउड से नीचे की ओर आएगा.
और यहाँ ये नीचे से ऊपर की ओर जाएगा. सो दीज आर टू डिफरेंट थिंग्स. ओके, सो यही बेसिक डिफरेंस है इन दोनों के बीच में. नाउ आई होप कि तुम लोग को समझ में आया हो. अगर अभी भी कोई प्रॉब्लम है प्लीज़ फील फ्री टू आस्क, प्लीज़ फील फ्री टू आस्क. वन मोर थिंग, दिस इज माई वेबसाइट. ओके, दिस वन, ये हमारा वेबसाइट है. हैव अ लुक ऑन दिस. टिल नाउ वी हैव 250 समथिंग स्टूडेंट्स जिन्होंने रजिस्टर कर लिया है. दिस इज इंडियाज बेस्ट एवर मटेरियल्स फॉर CSIR. इतना कोई नहीं दे सकता है, मतलब देने का छोड़ो सोच भी नहीं सकते हैं जितना हम लोग दे रहे हैं. ओके, 4000 प्लस क्वेश्चंस. अभी 2-3 दिन और वेट करो, वी विल ऐड फर्दर 2500 क्वेश्चंस. मतलब लोगों के ऐसे टेस्ट सीरीज में 1000 क्वेश्चंस होते हैं, 1500 होते हैं, हमारे यहाँ 6500 हैं. 200 से ज़्यादा न्यूमेरिकल. अभी हम लोग 30 न्यूमेरिकल और ऐड करने वाले हैं विद इन 2-3 डेज. 30-40 ऐसे न्यूमेरिकल्स, वो भी डिफरेंट टाइप्स के, एक ही तरह के न्यूमेरिकल नहीं, डिफरेंट टाइप्स के. सो हैव अ लुक और अभी रजिस्टर करो, यू विल गेट डिस्काउंट. ओके, सो दैट्स इट एवरीबॉडी. थैंक यू वेरी मच. होप यू लाइक द वीडियो.